फुलझड़ी, चटाई इधर दिखाओ। फुलझड़ी, चटाई बम, 2 अनार, 2 चक्री, 2 चक्री, 1 पेंसिल बम, 5 आलू बम। फिर वीडियो को टका मुर्गी छाप वाला। फिर आ रहा है हमारा ये अनार। फिर हमारा बिड़िया एक। फिर है स्नेक बम जो हम लोग यहाँ से जलाएंगे हम फूट जाएगा। फिर है हमारा माचिस बम भर के, इसके अंदर इतना सारा देख सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज कीजिएगा। धन्यवाद।